हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मेरा आज का वीडियो है स्पाइसेस टी। ये स्पेशली खांसी के लिए है। जो लोगों को थ्रोट पेन एंड खांसी होता है ना, उनको ये बेस्ट एंड परफेक्ट है। इसके लिए हमको चाहिए 1 ग्लास वाटर। 1 ग्लास वाटर में हम सिनेमन स्टिक ऐड करेंगे। ये अब हम इसमें 2 लौंग ऐड करेंगे। एक इलायची ऐड करेंगे। काली मिर्च ऐड करेंगे 5-6 सीड्स। ये सौंफ, थोड़ा सा सौंफ ऐड कर देना, 1/2 स्पून। इन सबको अच्छे से पकाना है। 1 ग्लास वाटर 1/2 ग्लास वाटर होने तक इसको अच्छे से बॉईल करेंगे। देखिए ये तो बन गया है। अब हम फ्लेम ऑफ करके इसको स्ट्रेन करेंगे। ये मेनली खांसी के लिए बहुत अच्छा काम करता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना। अब फाइनल में 1 स्पून हनी मिलाएंगे इसमें। जो भी कोरोना वायरस इफ़ेक्ट होता है वो पेशेंट्स के लिए ये बहुत अच्छा वर्क करता है। जो भी बैक्टीरिया हो आपके गले में वो तो डेड हो जाएगा एंड बहुत रिलीफ मिलेगा। ये ज़रूर ट्राई करना। बहुत अच्छा है हेल्थ के लिए भी एंड वेट लॉस के लिए भी ये बहुत अच्छा काम करता है। इसको डेली मॉर्निंग टाइम एंड बेड टाइम 2 टाइम्स लेना, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो कैसा लगा मेरा आज का वीडियो? अच्छा लगा तो लाइक करो, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू।